ये है ओबेस DT51। इसका साउंड टेस्ट मैं करने जा रहा हूँ। इसका प्राइस लगभग 6,900 सेल में चल रहा है। बाइंग लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से परचेस करेंगे तो चैनल का थोड़ा हेल्प होगा। इसका जो लुक है वो वुडन फिनिश में है और इसका जो टोटल आउटपुट है 100 वाट्स का है और इसका साउंड टेस्ट मैं करना जा रहा हूँ। पहले आप सुनिए तो फिर बाद में मैं बताऊंगा, मेरा एक्सप्लेनेशन दूंगा कि इसका साउंड सिग्नेचर क्या है। I don't wanna say anything, 'cause if I do I might say the wrong words. Oh no. So I'll keep my mouth shut and not listen. Afraid I lose you if I didn't. Can we find what we're missing and compromise? So I'll keep my shoes on and not leaving. We're off in ice winter season. Can we find single reason not to say goodbye? Oh, if I say what's on my mind, will you stay with me tonight? If I say what's on my mind, will that make you run and hide? Run and hide, run and hide. If I say what's on my mind, will that make you run and hide? जैसे कि आपने सुना, इसका साउंड सिग्नेचर जस्ट वाओ ओबेस ने क्या सिस्टम बनाया। इसका साउंड सिग्नेचर पूरा फ्लैट है। फ्लैट के मतलब इसका हाई, इसका मिड एंड इसका जो बेस है वो सेम लेवल में आता है। इसका मतलब ना ज़्यादा बेस, ना ज़्यादा मिड्स, ना ज़्यादा हाइस ट्विटर से, पूरा का पूरा बैलेंस्ड सिस्टम है। बैलेंस सिस्टम में एक स्टूडियो में जो गाना जैसे ही प्रोड्यूस करा गया हो तो उस तरह ही बजता है। ये एक बहुत ज़्यादा एंड बहुत बड़ा एक एडवांटेज है इस सिस्टम में। दूसरे कंपनी ये करता है कि उसका जो मेन साउंड सिग्नेचर उसका ट्विक करता है। मतलब साउंड सिग्नेचर जो मेन स्टूडियो से बना हुआ है उससे ऐसे कंपनी ट्यून करता है कि जो उसका बेस थोड़ा बूस्टेड हो, या कोई कंपनी थोड़ा सा मिड और हाई को बूस्ट कर देता है। तो उससे क्या होगा, उससे पूरा जो साउंड का ओरिजिनल क्वालिटी एंड ओरिजिनल जो साउंड का सिग्नेचर है वो चेंज हो जाता है। तो उसमें ये प्रॉब्लम आता है कि कोई सिस्टम में बेस बहुत ज़्यादा ओवरपावरिंग होने के लिए वो कान में पेन होने लगता है। चलिए थोड़ा बेस वाले गान सुनते हैं। I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see God through eyes covered in ink and age. 'Cause I'm the ones who count my cries and watch me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. चलिए दूसरा गाना सुनते हैं बेस वाले।
तो ये है इसका बेस टेस्ट। तो इसका बेस टेस्ट के बारे में बोलने के पहले ही एक बात बता देता हूँ कि जिन लोगों को बेस हेवी गाना पसंद है और बेस हेवी स्पीकर पसंद है और धूमधाम वाले बेस, तो उस तरह का लोगों के लिए ये सिस्टम नहीं है। इसका जो बेस है वो बहुत प्रोमिनेंट है। प्रोमिनेंट के मतलब इसका जो हाई बेस एंड लो बेस है उसमें डिफरेंशिएट आप इजीली कर सकते हो। बेस दो टाइप का होता है, एक है अपर बेस और एक है लोअर बेस। लोअर बेस को एक्चुअली म्यूजिक इंडस्ट्री में रियल बेस कहला जाता है और जो अपर बेस है वो उसको फेक बेस बोला जाता है। फेक बेस कोई साउंड सिग्नेचर में बूमी साउंड को हाईलाइट करता है। इससे क्या होगा, इससे जो वोकल वो स्मैश्ड हो जाएगा, ओवरलैप हो जाएगा और आप वोकल को अच्छे तरह से सुन नहीं पाओगे। और लो बेस मतलब रियल बेस ओरिजिनली मेन बेस को डिक्लेयर करता है, मेन बेस को सुनाता है। तो इस ओवर सिस्टम में लो बेस बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही प्रोमिनेंट है। आप बेस में ये किस तरह का बेस आ रहा है उसमें डिफरेंशिएट कर पाओगे, मतलब आप समझ पाओगे कि ये कौन सा बेस है, ये तबला के बेस है या कोई ग्राउंड से ये बेस आ रहा है। तो इस तरह का बेस को आप डिफरेंशिएट कर पाओगे, आप समझ पाओगे कौन सा बेस है, किस इंस्ट्रूमेंट से ये आ रहा है। तो ओबेस सिस्टम में ये अच्छा लगा क्योंकि हर एक कंपनी बेस को इतना ओवर पावर करता है कि समझ ही नहीं आता कि इसका बेस कहाँ से आ रहा है और किस तरह का बेस ये प्रोड्यूस कर रहा है, क्योंकि सभी बेस में वो सेम कैटेगरी का बेस प्रोड्यूस करता है, वही बूम बूम वाले और बूमी साउंड प्रोड्यूस करता है। तो इस सिस्टम में ये चीज़ बहुत ही अच्छा लगा। म्यूज़िक का शौकीन लोगों के लिए ए पर सिस्टम अंडर 10,000 बेस्ट वन ऑफ द बेस्ट सिस्टम है और इसमें ज़्यादा देर गाना सुनने में कोई प्रॉब्लम नहीं होता। आप 2-3 घंटे 4 घंटे या ऑल डे गाना सुन सकते हो। इसमें कान में कोई पेन नहीं होता जो दूसरे सिस्टम में मतलब बेस बूस्टेड सिस्टम में होता है। तो ये है ओबेस DT51 का साउंड सिग्नेचर रिव्यू। अगर अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।